लोगों ने पकड़ना, अगर आप लोग ज़ोर से पकड़ोगे ना तो इसकी यहाँ पे फिंगर भी यहाँ पे टूट सकती है। ठीक है, सबसे पहले आप लोगों ने गौर कर लेना भी ये कहाँ से उतरना स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे देखो, यहाँ से जो है ना ये उतरना यहाँ पे स्टार्ट होगा। ठीक है, आप लोगों ने चारों तरफ से यहाँ पे गौर कर लेना भी किस जगह से हम लोग इसको यहाँ पे उतारे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो इसकी फिंगर पकड़नी है अपनी नेल की मदद से ना, अबे ना काटना, अपनी नेल की मदद से हल्का हल्का सा आप लोगों ने यहाँ पे करना है। देखो जैसे ये टूट रहा है ना, इस तरह से आप लोगों ने जो ना तोड़ना है इसको। और ये देखो कितना इजी था ये काम। ठीक है, बाकी इसकी सारी फिंगर्स वगैरह जो है ना बिल्कुल यहाँ पे साफ वगैरह किसी में भी नहीं है। अब हम